हेलो फ्रेंड्स, अजवाइन के फ़ायदे आज मैं आपको बताना चाहती हूँ। ऐसे तो डाइजेशन में हम लोग सब जानते हैं कि अजवाइन के बहुत फ़ायदे हैं, लेकिन आपकी सर्दी को ख़त्म करने के लिए भी अजवाइन का बहुत बड़ा उपयोग है। आज मैं आपको जैसे दिखा रही हूँ, अजवाइन की 2 चम्मच अजवाइन और थोड़ी सी, जैसे मैं वीडियो में दिखा रही हूँ कि थोड़ी सी कपूर एक साथ गर्म करें, और जब ये हल्की हल्की सी काली ब्राउन से थोड़ी काली होने लग जाए तो इसे उतार लें और इसे साफ़ नैपकिन या आपके पास जो हैंकी होती है कॉटन की, उसमें पलट लें। और इसकी वेपर जो जो इसकी वेपर के लिए हमने इसे गर्म किया था, इसकी वेपर को आप धीरे धीरे लें। ये नेचुरल इन्हेलर है। जैसे हम मार्केट से विक्स इन्हेलर ख़रीदते हैं, वैसे अजवाइन और कपूर की नेचुरल इन्हेलर जो कोरोना वायरस को भी मारने में बहुत इफ़ेक्टिव है। तो अगर आपको अब आगे से कोई सर्दी हो या आपके गले में कोई प्रॉब्लम हो तो इस उपाय को ज़रूर अपनाएं, और प्लीज़ मुझे कमेंट करके बताएं कि आपको कैसा लगा। थैंक यू सो मच। ओम नमः शिवाय।